जुआणी केवल मसला नुहे, यह हेउछि एक शक्तिशाली औषध। ओजन कमाइबा पाई जुआणी पानी को फुटाई छाणी पियंतु। जुआणीर प्रकृति गरम, अधिक खाइले पेटरे जलापोड़ा निश्चित। गर्भवती महिलांक पाई जुआणी विपज्जनक होइपारे गर्भपात। दिनकू 2 ରୁ 3 ग्राम रु अधिक जुआणी खांतु नहीं। नमस्कार, आपण देखुछंती तदंत न्यूज। भारतीय रोषेई घरर सबुठारु परिचित औषधीय मसला हेउछि जुआणी। पेट गोलमाल हेउ कि गैस समस्या, आमे सांगे सांगे जुआणी खोजी थाउ। किंतु आपण जानନ୍ତି कि जेउ जुआणी आपणकू आराम दिए सेही जुआणी ही आपणक शरीर को बड़ क्षति पहुंचाई पारे। काहा पाई जुआणी अमृत तो आउ काहा पाई एहा विष सदृश। आसंतु करिबा ताहार एक तदंत। आयुर्वेद अनुसार जुआणी हजम प्रक्रिया पाई एक वरदान। खाद्य खाइबा परे अल्प भज्जा जुआणी चोबाइले बद हजमी दूर हुए। जदि आपण ओजन ह्रास करबा को चाहुछंती तेबे राति रे जुआणी भिजाई सकाळे सेही पानी को फुटाई पियंतु। पेटरे गैस किंबा अदृश्य कष्ट हेउथिले उषुम पानी रे जुआणी ओ कला लुण मिसाई पीबा द्वारा तुरंत आराम मिलथाय। यह शरीर विषाक्त पदार्थ बाहर करिबारे बहुत सहाय्य करे। किंतु मने रखंतु, जुआणीर प्रकृति अत्यंत गरम। जदि आपण एहाकू अधिक परिमाण रे खाउछंती तेबे पेटरे जलापोड़ा, छाती रे ज्वलन एवं मुहरे घा भली समस्या देखा देई पारे। सबठारु गुरुत्वपूर्ण कथा हेउछि गर्भवती महिला माने जुआणी सेवन प्रति सतर्क रहंतु। एहार गरम गुण गर्भपातर भय सृष्टि करिपारे। सेहीपरि लिवर रोगी किंबा अति जटिल पाचन समस्या थिबा व्यक्ति डाक्तरक परामर्श बिना एहाकू खांतु नाही। दिनकू 2 ରୁ 3 ग्राम रु अधिक जुआणी सेवन कले मुंड बुलाइबा किंबा हृदस्पंदन बढ़िबा भली पार्श्व प्रतिक्रिया मध्य देखा जाय पारे। शेषरे एतिकी कहिबु, सुस्थ रहिबा पई प्राकृतिक जिनिसकू आपणांतु, किंतु सीमित परिमाण रे। आपणकर एही सावधानता ही आपणकू सुरक्षित रखिबो। स्वास्थ्य संबंधी एमिति अधिक सूचना पई सब्सक्राइब करंतु तदंत न्यूज। ब्यूरो रिपोर्ट, तदंत न्यूज।